नहीं हो रहा है। फर्स्ट में इम्प्रेस सबसे अच्छी कुकवेयर के बने हुए खाने में जब आप कोई खाना खाएंगे तो इसके न्यूट्रिशन तुम आ गया स्पेशली ये जो कुकवेयर डिजाइन किया गया है ये आपका स्टेनलेस स्टील में है, सर्जिकल स्टील 18/8 ग्रेड 18/8 ग्रेड का मतलब होता है 18% क्रोमियम एंड क्योंकि जब आप कोई खाना बनाते हैं तो ये जो कुकवेयर है आपका एल्यूमिनियम है। तो जब आप एल्यूमिनियम के कुकवेयर में जब आप खाना बनाते हैं तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये होती है कि जैसे ही हीट लगना शुरू होती है और एल्यूमिनियम हो तो बात अलग है, लेकिन एल्यूमिनियम है तो बिल्कुल अलग बात है। ये एक डिफरेंस होता है। जैसे हीट लगती है और अगर आपका कुकवेयर नॉन स्टिक है या फिर एल्यूमिनियम है तो एल्यूमिनियम हीट होना शुरू होता है तो एल्यूमिनियम से निकलती है कार्सिनोजेनिक एसिड, जिसकी वजह से जो हम खाना बना रहे हैं उसके न्यूट्रिशन लॉस हो जाते हैं क्योंकि वो कार्सिनोजेनिक एसिड हमारे खाने में जाकर मिक्स होता है और मिक्सिंग करने के साथ में उसके न्यूट्रिशन लॉस होते हैं क्योंकि वो हीट रिएक्शन हो रहा है एक एल्यूमिनियम की वजह से। इसी वजह से एल्यूमिनियम आपके खाने में मिक्स हो रहा है जिसका नाम हो रहा है जो हीट के दौरान मिक्स हो रहा है जिसकी वजह से उसका नाम पड़ जाता है कार्सिनोजेनिक एसिड। जब आप खाना खाते हैं तो वही एसिड हमारी बॉडी में जाता है जबकि हमें जो खाने के न्यूट्रिशन है वो चाहिए लेकिन वो न्यूट्रिशन नहीं मिलता। स्पेशली ये जो प्रोडक्ट है सर्जिकल स्टील का है तो ये जब आप कुक करते हैं जब इसे भी कैसे रखते हैं तो आपका फ्लेम जैसे ऑन होता है तो यहाँ पर कोई ऐसा केमिकल नहीं निकलता जैसे कि एल्यूमिनियम में से निकलना शुरू होता है ना। तो यहाँ जो भी खाना आपका बनेगा उसमें वाइटालॉक टेक्नोलॉजी है कि विटामिन को लॉक कर सकते हैं। ये इसकी एक स्पेशल खूबी है। सेकंड आप इसको देखेंगे तो ये मल्टीप्लाई है तो ये जो लेयर्स आप देखेंगे सिंगल लेयर्स नहीं है, ये मल्टी लेयर्स है। 3 लेयर्स का एक कंप्लीट प्रोडक्ट है। 3 लेयर्स मतलब पहला लेयर सर्जिकल स्टील है, दूसरा कार्बन स्टील है, तीसरा अगेन सर्जिकल स्टील। तीनों लेयर्स कंबाइन होने की वजह से यहाँ पे मल्टीप्लाई होने की वजह से टेम्परेचर सही मेंटेन होता है जिसे कहते हैं ऑप्टिमम टेम्परेचर, यानी एक समान टेम्परेचर को मेंटेन रखना। जब आप कुक कर रहे हैं तो कोई भी गैस जब आपको हीट नीचे से देती है तो हीट का पोर्शन जो होता है नीचे ज्यादा हो जाता है। टेम्परेचर जो होता है हीट का जिस पोर्शन को हीट लग रही है उसका हीट ज्यादा होता है, बट जो ऊपर की तरफ आता है तो हीट चाहे आपने 15 मिनट भी बनाया है खाना उसमें तो जो नीचे का टेम्परेचर है वो खाना आपका ज्यादा जल्दी बनना शुरू होता है, बल्कि जो साइड में है ऊपर है वो थोड़ा टाइम लेता है। क्यों? क्योंकि इवन हीटिंग दूसरे कुकवेयर में नहीं होती, ये मल्टीप्लाई है इसलिए इवन हीटिंग होती है, एक समान कुकिंग। और यहाँ टेम्परेचर मेंटेन होता है ऑप्टिमम टेम्परेचर, यानी जितना जिस डिश को रिक्वायर्ड है उतना ही टेम्परेचर मेंटेन होगा और आपको एक सिग्नल मिलेगा कि यस यहाँ पे जितना हीट चाहिए था वो मीडियम गैस से अब टेम्परेचर मेंटेन हो चुका है, अब आपको गैस स्लो करना है। तो ये एक सिग्नल अलग मिलेगा। तो इसे सिग्नल जैसे मिलता है तब ये लिड फुल फ्लटर होने लगता है, तब उसे आप जब घुमा के चेक करोगे तो आपको दिखेगा कि पूरा लिड फ्लटर होगा। इसका मतलब आपको एक इंडिकेशन मिला है तो गैस स्लो करना। 20% गैस आपका मीडियम पे यूज होगा और बाकी का 80% आपका जो है पूरा स्लो गैस पे फाइनल कुकिंग आपकी 80% फाइनल कुकिंग स्लो गैस पे होगी। इसका मतलब पहली चीज तो इसमें स्टेनलेस स्टील सर्जिकल स्टील तो न्यूट्रिशन ब्लॉक यानी वाइटालॉक टेक्नोलॉजी जो पहला बेनिफिट। दूसरा मल्टीप्लाई होने से टेम्परेचर सही मेंटेन होता है, यानी जितना टेम्परेचर चाहिए वो अच्छा मेंटेन होता है। 20% मीडियम गैस होती है और 80% स्लो गैस होती है। तो गैस भी आप स्लो यूज करने की वजह से कंजम्पशन उसका कम हो जाता है, जो कंजम्पशन होता है गैस का वो कम हो जाता है। दूसरा बेनिफिट इसमें 0 ऑयल कुकिंग पॉसिबल है और लेस ऑयल में भी आप खाना बना सकते हैं। जो भी रेगुलर डिशेज आप घर में बनाते हैं, जो भी खाना बनाते हैं वो सारा खाना आप अपनी चॉइस के हिसाब से बना सकते हैं, चाहे आप बिना तेल के बनाएं चाहे आप उसे कम तेल के बनाएं। तो शुरू करेंगे डेमो और डेमो के दौरान हम सारे सिस्टम समझते जाएंगे कि इस कुकवेयर में क्या क्या सिस्टम है और कैसे वो कुकिंग के दौरान आपको यूज करना है। पहला प्रोडक्ट जो है यहाँ पे ये स्टॉक पॉट है जो 4 लीटर की कैपेसिटी का है, राइट, और 3 लेयर्स का है मल्टीप्लाई। दूसरा प्रोडक्ट है हमारा इसी के साथ में सॉसपैन। जो सॉसपैन है ये आपका 2 लीटर का है, 3 लेयर्स का है, ये भी मल्टीप्लाई है।
चौथा प्रोडक्ट जो आप देख रहे हैं, तीसरा है ना, लिड है। लिड को हम अलग गिनते हैं 4 और 5। तो यहाँ पर ये जो थर्ड प्रोडक्ट है ये है सॉटे पैन। ये 5 लेयर्स का, 3 लेयर्स कॉमन है सेम तीनों प्रोडक्ट में। नीचे से 2 प्लेट एक्स्ट्रा दी गई है ताकि जो काम आप कढ़ाई का करते हैं, तड़का मारने का या भूनने का, वो फ्राई पैन में करें या कढ़ाई में करें, वो काम आप इसमें कर सकते हैं। ये 1.5 लीटर कैपेसिटी का और 5 फ्राई का, राइट। तो अभी हम शुरू करेंगे, कुछ वेजिटेबल्स को बॉईल करेंगे। और कुछ वेजिटेबल, जैसे आपको कोई अगर कोई डिश बनानी है, वो वेजिटेबल्स बनाने हैं, तो वेजिटेबल्स को बॉईल करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। या हम बनाएंगे कुछ स्टर फ्राई वेजिटेबल। और आप चाहे इंडियन डिश बनाए, चाइनीज डिश बनाए, कोई भी डिश बनाए, हर चीज इसमें आपकी बहुत इजीली बन जाती है। आज हम बनाएंगे कुछ वेजिटेबल्स स्टर फ्राई, तो जिसमें हमारे पास में है काफी वेजिटेबल्स। कैप्सिकम है ना, मशरूम है, बेबी कॉर्न है, पत्ता गोभी है, यस, दोनों शिमला मिर्च है, दोनों कैप्सिकम है आपकी, रेड एंड ग्रीन। अब इसे आपको अगर बॉईल करना है तो आप थोड़ा सा सॉल्ट यूज करिए, हल्का सॉल्ट, और कुछ पानी इसमें डालिए बॉइलिंग के लिए। ज्यादा पानी की आपको जरूरत नहीं, बहुत कम पानी चाहिए, इतना पानी काफी है। आधा ग्लास भी नहीं चाहिए, 1/4 ग्लास। और इसे मीडियम फ्लेम से ऑन कीजिए। इस लीड को हम यहां पर लगा देंगे। अब यहां देखिए आप, यहां जो अभी स्टार्ट हुआ है ये मीडियम फ्लेम से। तो जब आप मीडियम फ्लेम से इसे स्टार्ट करें तो ये देखिए कि यहां अभी लिड फुल फ्लटर नहीं होगा। जितना आपकी फिंगर्स में प्रेशर होगा उतना ही आप उसे घुमा पाओगे। कोई ट्राई करना चाहते मैडम, घुमा के देखेंगे। टाइट घूम रहा है, राइट। क्यों? क्योंकि अभी टेम्परेचर नहीं मेंटेन है, जस्ट स्टार्ट हुआ है। तो इस कुकवेयर में यही खूबी है कि जब आप कोई खाना आप इसमें बनाते हैं तो इसका गैस आपको मीडियम रखना है। चाहे कोई भी आइटम आप बनाएं, फास्ट की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि जब आप इसे कुक करने के लिए रखते हैं, मीडियम पे जब आप रखते हैं, तो मीडियम से सबसे अच्छी खूबी इसमें यह है कि ऑप्टी टेम्परेचर मेंटेन होना शुरू हो जाएगा। यानी इवन हीटिंग करना, क्योंकि 3 लेयर्स है। पहला सर्जिकल स्टील, दूसरा कार्बन स्टील, तीसरा अगेन सर्जिकल स्टील। तो जो टेम्परेचर नीचे है, 3 लेयर्स की वजह से इवन टेम्परेचर मेंटेन होगा। जाएगा आएगा, जाएगा आएगा, यानी तीनों तरफ से टेम्परेचर मेंटेन। जैसे ही टेम्परेचर मेंटेन होगा, ये लिड सिग्नल देगी आपको कि मीडियम गैस बहुत हो गया या मीडियम इंडक्शन बहुत हो गया, अब उसे स्लो कर दीजिए। तो जैसे ही आप स्लो कर दोगे, स्लो पे 80% पूरा खाना आपका, चाहे बॉइलिंग करे, चाहे तड़का लगाए, चाहे आप कुकिंग करे, 80% पूरा कुकिंग फाइनल होने तक स्लो पे ही बनेगी। फिर इसे आपको मीडियम पे भी रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑप्टी टेम्परेचर मेंटेन हो जाता है। ऑप्टी टेम्परेचर मेंटेन होने का रीजन सिर्फ ये है कि ये मल्टीप्लाई है। दूसरी चीज, जब आप इसमें कोई भी खाना अगर बनाते हैं तो इसमें 0 ऑयल तड़का लगा सकते हैं। मान लीजिए आपको दाल बॉईल करनी है तो आप स्टॉक पॉट में कर सकते हैं, जो बड़ा वाला है। क्वांटिटी कम है तो आप छोटे में भी कर सकते हैं, है ना। अभी 1 मिनट भी नहीं हुआ और टेम्परेचर मेंटेन हो चुका है। फिर से घुमाओ मैडम। मुझे कैसा पता चला कि टेम्परेचर मेंटेन हो चुका है? वो आपको भी पता चल जाएगा, क्योंकि ज्यादा टाइम नहीं लगता, 1 से 2 मिनट ही लगता है और टेम्परेचर मेंटेन होता है। चाहे 3 से 4 मिनट भी लगे तो भी टेम्परेचर मेंटेन होगा। डिपेंड करता है कि आपकी डिश किस कुकवेयर में बन रही है, उसकी क्वांटिटी कितनी है। मान लीजिए यहाँ 2 मिनट नहीं हुआ और टेम्परेचर आ गया, राइट। अब बड़े वाले कुकवेयर में जब आप करोगे, जो हमारा स्टॉक पॉट है, इसमें 3 से 4 मिनट लगेगा, क्योंकि क्वांटिटी ज्यादा है। लेकिन फिर भी इसमें भी आप जो भी खाना बनाओगे वो मीडियम से ही स्टार्ट करें।
चाहे तीनों में से कोई भी कुकवेयर हो, आप मीडियम ले सकते। तो ये देखिए लिड फुल फ्लटर होना शुरू हो चुका है। जैसे ही टेम्परेचर मेंटेन होता है, साइड में बबल्स और वाटर निकलना शुरू हो जाता है। तब आप उसे घुमाओगे तो देखोगे यस टेम्परेचर मेंटेन हो चुका है, और फिर उसे स्लो कर दो। जहां आपने स्लो कर दिया मतलब बॉइलिंग टेम्परेचर जो था, जो मेंटेन होना था वो हो चुका, अब स्लो पे कुक होता रहेगा, धीरे धीरे कुक होगा। यानी जो डिश आपकी गैस पे, फास्ट गैस पे 5 मिनट लगते हैं कुक होने, यहाँ 1 मिनट या 2 मिनट में हो जाए वही डिश। आप ये बॉईल करने के लिए गैस पे 10 मिनट लगाते हैं, यहाँ 5 मिनट में। आप दाल बॉईल करते हैं, लेकिन दाल हार्ड होती है, वेजिटेबल सॉफ्ट होता है, इसलिए वेजिटेबल और जल्दी हो जाएगा। दाल हार्ड होती है, लेकिन जब हम दाल को बॉईल करते हैं तो क्या करते हैं, प्रेशर कुकर लेते हैं, राइट। और प्रेशर कुकर में हम क्या करते हैं, दाल लेते हैं, पानी लेते हैं, हल्दी वगैरह डालते हैं, सॉल्ट भी डाल देते हैं, लिड लगाते हैं और क्लोज। अब डिफरेंस क्या होता है, पहली चीज तो दाल जिसमें बॉईल कर रहे हैं वो प्रेशर कुकर हमारा एल्यूमिनियम का, पहला एल्यूमिनियम। सेकेंड, जब दाल कुक हो रही है तो जो प्रेशर है वो हाई प्रेशर अंदर महसूस कर रहा है। अंदर का प्रोडक्ट, जो भी प्रोडक्ट, चाहे दाल हो, राइस हो, वेजिटेबल्स हो, नॉनवेज हो, तो उसको प्रेशर लग रहा है कुकिंग में, इसका हाई हीट का। यहां पर कैसा है, हाई हीट नहीं है, एक ही बार टेम्परेचर मेंटेन हो गया, जितनी हीट चाहिए थी उसके बाद स्लो कर दिया, राइट। इसी तरीके से जब आप दाल बॉईल करते हैं, दाल में वहां हाई हीट मेंटेन होती है, तो वहां हाई हीट मेंटेन होती है, और हमें क्या करना है, हाई हीट पे कुकिंग ही नहीं करना है। कोई भी प्रोडक्ट कुछ भी बनाना है तो हाई हीट हमें नहीं चाहिए। जब आप दाल बॉईल करेंगे, अंदर दाल की पिटाई होना शुरू होती है, क्यों, क्योंकि हाई हीट है, ऊपर से लिड लॉक है, तो प्रेशर आ रहा है, तो दाल बाहर नहीं हो पा रही है, पानी बाहर नहीं हो पा रहा है। क्या हो रहा है, दाल अंदर टूटना शुरू हो जाता है। तो जब आप दाल बॉईल करते हैं, आप देखेंगे कि आपकी दाल जब बॉईल हो गई, प्रेशर कुकर के जो ढक्कन होते हैं, यहाँ पर दाल चिपकी होती है सेंटर में, बीचों बीच, या थोड़ा साइड में भी हो सकती है, लेकिन वो पेस्ट फॉर्म में नहीं होता। और जो आप दाल देखोगे जो बॉईल हो गई है, वो पेस्ट जरूर दिखेगी, लेकिन ये जो होगा, जो दाल यहाँ चिपकी है, वो पेस्ट नहीं होगा, वो क्रैकल्स होंगे, दाने टूटे हुए। क्यों, क्योंकि जब आपने उसे कुक करने के लिए रखा तो अंदर हीट थी, और वो एल्यूमिनियम का कुकवेयर था, ऊपर से प्रेशर था, और प्रेशर किसका था, लिड लॉक। यहाँ पे लिड लॉक नहीं है, हमारा ओपन लिड है, तो कोई प्रेशर से कुकिंग नहीं है। जो स्टीम है एक्स्ट्रा वो निकलना शुरू हो जाता है, और वहां पे स्टीम कब निकलती है, जब एक सीटी आती है 4 से 5 मिनट के बाद, तब तक के उसके न्यूट्रिशन भी उड़ जाते हैं। दूसरी चीज, हाई प्रेशर, न्यूट्रिशन गए। सबसे पहला प्रॉब्लम क्या था जिसकी वजह से न्यूट्रिशन गए, विटामिन गए, पहला प्रॉब्लम ये था कि जो दाल का प्रोटीन था वो एल्यूमिनियम के प्रेशर कुकर में पक रहा था, तो कुकिंग होने के टाइम पे एल्यूमिनियम में से कार्सिनोजेनिक एसिड उसके साथ में मिक्स हुआ, जिसकी वजह से उसका प्रोटीन लॉस हुआ। सेकेंड चीज, जो थोड़े बहुत दाल की जो शक्ति थी वो टूटने में और खराब हो गई। आपने दाल तो खाया, लेकिन क्या हुआ, दाल का प्रोटीन का लॉस हो गया। यहाँ जब आप दाल बॉईल करोगे, तब जितना दाल है उतना पानी रखिए, हल्दी डालिए, नमक डालने की जरूरत नहीं, और आपकी दाल 10 से 12 मिनट में बॉईल हो जाएगा। लेकिन स्लो फ्लेम पे, मीडियम से ऑन करोगे, टेम्परेचर आएगा, स्लो कर दोगे, स्लो फ्लेम पे आपकी दाल कुक होती रहेगी। उसके अलावा दाल अक्की होगी बॉईल होने के बाद की, यहाँ पेस्ट हो जाती है आपके प्रेशर कुकर में, तो यहाँ जो होगी वो दाल अक्की होगी, आपको घोटना पड़ेगा। समझ रहे हैं आप, जैसे आप खड़ी दाल बनाते हैं, चाहे उड़द की बनाते होंगे या मूंग की बनाते होंगे, वैसी दाल अगर तुअर की भी आपने बॉईल की, पेस्ट नहीं होगी, मूंग है तो भी पेस्ट नहीं होगी, क्योंकि उसको अच्छा टाइम मिला है, उसको जितनी हीट चाहिए था उतनी ही हीट पे कुक हुआ है, सिंपल। और आपके वेजिटेबल्स यहाँ सॉफ्ट होगा, यस सॉफ्ट हो जाएगा, दाल गल जाएगी स्लो फ्लेम पे और अक्की